प्लेंटी शूट आउट चल रही है। इससे पहले ही आपका टीम चलते चाहे दौड़े चाहे चलते थोड़ी दौड़ना किक लेने के लिए गए हैं। कल तो अभी है ये नहीं था कौन देख रहा है। अरे इस बार करते थे वॉलेंटियर लोग कैसा पानी घूमता ना देख रहे हैं। डबल इंजन पहला किक लेने के लिए जाते हुए अगला मैच के लिए इंजन की तरफ से राजेश स्पोर्ट कुंडू वर्सेस अंश क्लब काके। आपसे बार बार रिक्वेस्ट की जा रही है, जो पहला मैच का प्लेंटी शूट आउट चल रही है, इससे पहले ही आपका टीम मैदान में उतरनी चाहिए ये क्या पहला शॉट ही निगरो ताकि खेल को सुचारू रूप से चलाने में मदद मिले। अन्यथा आपके साथ टाइम की कटौती की जा सकती है, इसलिए आप सहयोग करें ताकि पीएमपी की ओर से पहला किक लेने के लिए जर्सी नंबर 14 पेनल्टी स्पेशलिस्ट। हर दर्शक बंधुओं के लिए एक विशेष सूचना है, टीम वाला चेंज करने में जाने हैं यार अपना नाम ये क्या दर्शक बंधुओं से भी पेनल्टी आपसे स्पेशलिस्ट के नाम से जाना आग्रह है जाता और आपसे निवेदन है, आपसे सहयोग राशि मांगी जा रही है। तो इतना बड़ा जो टूर्नामेंट हम लोग रखे हैं, इसको चलाने में मदद मिलेगा, इसलिए 30 रुपये का टिकट काट करके ही आप मैदान में प्रवेश करेंगे और आपके लिए देखने का सुविधा बहुत ही अच्छा है और कुर्सी में देख करके आराम से 30 रुपया फुल टाइम यानी आज का दिन भर तक 30 रुपया से ही आप पूरा मैच देख सकते हैं। धन्यवाद। ये क्या कीपर को चकमा देते हुए बैटरी को उसने ऊपर छोड़ रखे हैं। कहाँ की तरफ से जाते हुए शानदार। गोल। दोनों टीमों ने खाता खोल चुका है अपना अपना। देखिए आज फुटबॉल कल मैच रनर अप होने के बाद और फिर राजा आज किशन बेसरा को ऐड किया है राजपुर बुंडू की टीम। दिखाइए घुमा के। वो मेरा आवाज में भरोसा कर लगाएगा। बहुत ही शानदार। थोड़ा सूखा सूखा था। देख सकते हो की तरफ दोनों टीम बराबरी से चल रही है। हाँ जैसे ही प्लेंटी शूट आउट का खेल खत्म होती है, इसके बाद फिर पुनः दूसरी मैच देखने का मौका हमारे इस मैदान में देखने को मिलेगी। और दर्शक बंधुओं को मैं कहना चाहूँगा, आप 30 रुपया का टिकट काट करके ही आप मैदान में एंट्री कर सकते हैं और आप के लिए देखने का सुविधा है और कुर्सी लगाई गई है, इसलिए क्या हो गया ये बड़ी बात नहीं है। हमारे कमेटी को सहयोग करें और खेल का आनंद लें। धन्यवाद। देन तो पहले है के येलो कार्ड दी तो पहले की पहले से
कोट करा एक तो पापा का टीम से आया है तो समझ आएगा। बहुत ही शानदार मैच। कैसे घूमने वाला खेलेगा तो घूमने से कौन खेलेगा? क्या मोए शॉट देखने को मिलेगा? नहीं। सेव होगा या गोल में जाएगा? आप लोग कमेंट करिए जल्दी। नीचे ही देख के मार रहे हैं और बहुत ही लाजवाब। हम जाए माइंड गेम खेलने का कोशिश करते हुए कुछ बोले थे कुछ नौटंकी हो गया और डबल इंजन इधर से कीपर में भी बदलाव कर चुके हैं। अब क्या होता है? लास्ट किक है। कड़ाके की लगना शुरू हो गई है कभी से जब से इसमें हम निर्णायक किक मिस कर रहा था, काहे भाग गए? और इसी के साथ कुर्सी भी तोड़ दिया और नेट भी फाड़ दिया और इसके साथ क्वार्टर फाइनल में प्रवेश कर चुकी है भगत इलेक्ट्रॉनिक्स की टीम।